It's time to experience something glorious. An Academy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. An Academy Combat is the most competitive, gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. An Academy Combat. Register now. Yes, hello everyone. Hello to all of you. So everyone, please confirm beta. Am I audible? Am I visible clearly to all of you? Audio video clear hai ek baar sabhi log confirm kar denge. Audio video is clear to everyone. Audio video clear, very good. Good evening to all of you. How are you all beta? Good evening to all of you. Tapas, Ekans, good evening Ajay. To kaise hain aap sabhi log? Bahut badhiya, main bhi theek hu beta, I am absolutely fine. Main ekdam acha hu. Aur hum log baat cheet karne wale hain aaj, naya chapter start karenge, that will be the traverse survey. तो बेसिक आपको ट्रैवर्स के बारे में ऑलरेडी पता चल चुका है. इन द केस ऑफ कंपास सर्वे वी हैव डिस्कस सम बेसिक थिंग्स अबाउट द ट्रैवर्स सर्वे और उसी डिस्कशन को आगे ले चलेंगे. कुछ नई चीजें सीखने की कोशिश करेंगे इन दिस चैप्टर. एंड दिस चैप्टर इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट. हाँ बेटा बिल्कुल, तबीयत ठीक है? तबीयत एकदम ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, सब एकदम बढ़िया. ठीक है, चलो तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन. एंड बिफोर स्टार्टिंग द क्लास लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ फॉर दोज हु आर न्यू टू दिस क्लास और वॉचिंग दिस क्लास फर्स्ट टाइम. तो आई एम क्षितिज सचान, आई हैव कंप्लीटेड माई एम टेक इन स्ट्रक्चर्स, क्वालिफाइड गेट 5 टाइम्स विद गुड रैंक. आई हैव ऑल्सो क्वालिफाइड वेरियस स्टेट AE इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम. माई टीचिंग एक्सपीरियंस इन द फील्ड ऑफ गेट एंड AC इज मोर देन 5 ईयर.
हैविंग 3 ईयर्स रिसर्च एक्सपीरियंस टू, और सब्जेक्ट जो मैं डील करने वाला हूँ आई विल डील विद द ट्रांसपोर्टेशन सर्वेइंग आरसीसी एंड सीपीएम। तो अभी हम लोग ट्रैफिक इंजीनियरिंग का रिवीजन कर रहे हैं। आई होप यू ऑल आर अटेंडिंग द रिवीजन क्लासेस ऑन द अनअकैडमी ऐप, एंड इफ यू वांट टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन टू एक्सेस ऑल द फ्री फीचर्स ऑफ अनअकैडमी यू जस्ट नीड टू डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप। तो अगर अब तक आपने अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप एंड यूज दिस कोड दैट इज KKS10 to activate your free plan, and after the activation of your free plan you will able to attend all the free classes of all educator. This is very important thing, you can attend all the special classes of all educator. So interactive live discussion will be there, polls participation will be there. Sorry, you can ask your doubt, you can raise your hand. You will get the notification of all the classes, lectures, notes आप download कर सकते हैं free classes के just after the class, and you can watch the live as well as recorded session. तो कोई भी important class अगर आपकी live miss हो जाती in that case recordings are also available, so you can attend the recorded session. तो timing की बेटा अगर बात करें तो आज हम लोग मिलने वाले 9:30 PM पे, we will meet at 9:30 PM, और जहां पर हम लोग बात कर रहे हैं traffic engineering की। तो जो बच्चे भी गेट के लिए तैयारी कर रहे हैं दे कैन अटेंड द रिवीजन क्लास ऑफ द ट्रैफिक इंजीनियरिंग टुडे एट 9:30 PM। क्लास का लिंक मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है इन द चैट बॉक्स, तो चैट बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, वहां पर क्लिक करके इफ द कोड इज रिक्वायर्ड आप सभी इस कोड को यूज कर सकते हैं, दैट इज KKS10, और यू कैन अटेंड ऑल द फ्री क्लासेज ऑफ ऑल एजुकेटर। And to start your preparation with an academy in a systematic way, in an organized way, you can plan your subscription. Two types of subscription are available. One is plus and second is iconic. In the case of plus, what you will get, live classes, live batches will be provided to you for GATE and ESC. Crash courses batches will there. Weekly test will there. Doubt solving sessions will there. Every fourth class ऑन द प्लस प्लेटफॉर्म विल बी रिलेटेड टू योर डाउट्स, जहां पर आप अपने डाउट्स का डिस्कशन कर सकते हैं विद योर एजुकेटर इन अ मोर इंटरेक्टिव वे। सब्जेक्ट वी आर गोइंग टू कवर दैट विल बी बाई लैंग्वेज इंग्लिश एंड हिंदी, देयर विल बी नो लैंग्वेज बैरियर एज सच, जिस भी लैंग्वेज में कंफर्टेबल है यू कैन स्टार्ट योर डिस्कशन इन दैट पर्टिकुलर लैंग्वेज, एंड रैंक इंप्रूवमेंट बैचेज विल ऑल्सो प्रोवाइडेड टू यू। तो दीज आर द फीचर्स ऑफ द प्लस सब्सक्रिप्शन। वन मोर ऑप्शन इज अवेलेबल, दैट इज आइकोनिक। So in the case of iconic, what you will get, so whatever features I have explained for the plus, they are already included in the case of iconic. In additional to plus features, you will get study planner will there, personal coach, personal mentor will provided to you, dedicated doubt clearing instructor will there, तो जिनके साथ आप doubts को discuss कर सकते हैं, queries को discuss कर सकते हैं। Study material will also provided to you in the case of iconic, you will get study booster sessions and personalized test analysis. So these are the features of plus and iconic subscription, and for both subscription you can use this code, that is KKS10, to avail 10% off on your subscription cost for plus as well as for iconic. After the completion of your subscription process, you will able to access all these batches for GATE 2022 and GATE 2023. So you can enroll for the batch A or batch K. सब्जेक्ट जो डिस्कस किया जा रहा है दैट इज द स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, और सिमिलरली अगर बात करें इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम के लिए, तो फॉर योर इंजीनियरिंग सर्विसेज प्री एग्जाम यू कैन इनरोल फॉर द बैच बी, और यहां पर जो अभी सब्जेक्ट डिस्कस किया जा रहा है दैट इज द ICT। तो इन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस यू विल एबल टू एक्सेस ऑल दीज बैचेस, गेट और ESC के सभी बैचेस को आप एक्सेस कर सकते हैं। यू ऑल कैन पार्टिसिपेट इन द अनअकैडमिक कॉम्बैट, दिस इज द फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट। Every week you can participate in the Unacademy Combat and you can get the scholarship based on your ranking. So mechanical, civil, electrical, electronics, CS and IT, all these branch students can participate. Weekly test होने वाला है, 60-minute duration का test होगा, 20 question will there. Original gate level question you will get. Live test में आप लोग participate करने वाले, All India Live Leaderboard you will get. And after the test, the detailed video solution will also provided to you by the top educator of Unacademy. So be ready for the next combat. Download the Unacademy app. और ये code आपके लिए useful होने वाला, that is KKS10. इस code की help से आप सभी Unacademy combat के लिए free of cost enroll कर सकते हैं.
ठीक है, तो आई होप ऑल द बेसिक डिटेल इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। सर कॉम्बैट का कोड कब तक मिल जाएगा? कॉम्बैट का कोड कब तक मिल जाएगा? अच्छा, कॉम्बैट में पार्टिसिपेट किया था और रैंक आई है, ऐसा बोल लो। तो यू पार्टिसिपेटेड इन द अनअकैडमिक कॉम्बैट एंड यू गॉट द रैंक, यही बात है ना, यही पूछना चाह रहे हो। तो इफ यू गॉट द रैंक इन द अनअकैडमिक कॉम्बैट, अगर आपकी अनअकैडमिक कॉम्बैट में रैंक आ गई है, तो कंसर्न टीम विल प्रोवाइड यू फर्दर डिटेल, डोंट वरी फॉर दैट। आपको सभी तरीके के प्रोसीजर, आगे का प्रोसेस कंसर्न टीम आपको इन्फॉर्म कर देगी, आपको गाइड कर देगी। तो जस्ट वेट, यू विल रिसीव योर कोड इन योर मेल। आई गेस कितनी रैंक आई बेटा? थ्री रैंक आई है, वेरी गुड। तुम दैट मीन्स यू गॉट 100% स्कॉलरशिप। टॉप 100, टॉप थ्री स्टूडेंट विल गेट द 100% स्कॉलरशिप, मीन्स वन ईयर गेट एंड एसी सब्सक्रिप्शन। वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशन, कॉन्ग्रेचुलेशन। सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे एंड यू कैन अवेल द स्कॉलरशिप फ्रॉम दिस स्कॉलरशिप टेस्ट। चलो भाई, तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन, आज की बातचीत स्टार्ट करीजिए, क्या बोलते हो? तो भैया चैप्टर नंबर 1 पढ़ लिया था, जिसका नाम था फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग। तो फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द चैप्टर 2, और चैप्टर 2 में हम लोगों ने बात करी थी लीनियर मेजरमेंट की। जहां पर आपने प्राइमरीली डिस्कस किया था चैन और टेप सर्वे के बारे में। देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द कंपास सर्वे। ये बातें हम लोगों ने कंप्लीट कर रखी है। नेक्स्ट चैप्टर दैट इज द चैप्टर 4 इन आवर डिस्कशन, एंड दैट विल बी द ट्रैवर्स सर्वे। तो यार अगर तुम्हें याद हो तो हम लोगों ने फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग में क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वेइंग एक टॉपिक देखा था, याद है? We have discussed about the classification of surveying. So we have classified the surveying based on the different parameters, based on the instrument used, based on the methodology we are going to follow, based on the objective of the survey, और कहां पर survey कर रहे थे। तो इस basis पे आपने survey को classify कर रखा था। वहां पर देखने को मिला था कि based on the method of survey used, तो ट्रैवर्सिंग सर्वेइंग का डेटा कलेक्शन का एक तरीका है, इन विच वी विल परफॉर्म टू टाइप्स ऑफ द मेजरमेंट। तो ये तो तुम्हें मैं बहुत पहले ही बता चुका हूं, हर सर्वे में तुम दो ही तरीके के मेजरमेंट की बात करते हुए चले आ रहे हो। तो सिमिलरली ट्रैवर्स क्या था, वी विल कवर द इंटायर एरिया टू लोकेट द डिटेल विद द हेल्प ऑफ द सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइन। ट्रैवर्स का मतलब क्या, सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइन। तो यहां पर दो तरीके के मेजरमेंट आप करेंगे ट्रैवर्सिंग। ट्रैवर्सिंग के लिए वी विल यूज यस, बिल्कुल लीनियर मेजरमेंट की जरूरत पड़ेगी। वी नीड टू परफॉर्म सम लीनियर मेजरमेंट, वी नीड टू परफॉर्म सम एंगुलर मेजरमेंट। कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट ले लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट ले लो जिसकी हेल्प से आप लीनियर मेजरमेंट कर सकते हैं। तो आपने बोला चैन ले सकते हैं, टेप ले सकते हैं, ईडीएम ले सकते हैं, जो लेना ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट वी शुड हैव वन इंस्ट्रूमेंट जिसकी हेल्प से हम लीनियर मेजरमेंट, मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंस की बातचीत कर सकें। क्लियर? सिमिलरली यू कैन यूज एनी इंस्ट्रूमेंट जिसकी हेल्प से आप एंगुलर मेजरमेंट परफॉर्म कर सकते हैं। लाइक यू कैन यूज द कंपास, यू कैन यूज द थियोडोलाइट, यू कैन यूज द टोटल स्टेशन, जो मानो वो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो जनरली जो ट्रैवर्सिंग का गेम होता है, तो वी विल यूज द कंपास और थियोडोलाइट एज एंगुलर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट, और टेप वी विल यूज एज द लीनियर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट। तो ये दो तरीके के मेजरमेंट परफॉर्म करके आप ट्रैवर्सिंग कर सकते हैं। अब ट्रैवर्सिंग का गेम क्या होता था, क्या होता था ट्रैवर्सिंग की कहानी? तो ट्रैवर्सिंग में आपने बोला था, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू, कि व्हाट इज द ट्रैवर्स, ट्रैवर्स इज अ सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइन टू कवर एन एरिया।
किसी भी एरिया की डिटेल को कलेक्ट करने के लिए आपने सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइन ली थी और इसी को आप बोलते थे ट्रैवर्स। अगर इस ट्रैवर्स का स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट दो अलग अलग पॉइंट है, किसी भी ट्रैवर्स का स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट दो अलग अलग पॉइंट है, ये सारी बातें हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, अभी केवल यहां पर मैं रिवाइज करा रहा हूं आपको। तो ऐसे ट्रैवर्स को हम बोलते थे ओपन ट्रैवर्स, याद है। एंड इफ द सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइंस आर फॉर्मिंग अ क्लोज्ड लूप, अगर ये सीरीज ऑफ कनेक्टेड लाइन एक क्लोज्ड लूप फॉर्म कर रही है समथिंग लाइक दिस, तो योर ट्रैवर्स मे बी लाइक दिस, दिस पॉइंट कैन बी योर ए बी सी डी ई। और अगर आप डायरेक्शन ऑफ सर्वे की बात करें तो दिस इज द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, दिस इज द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, तो आप इसको बोलते थे क्लॉकवाइज क्लोज्ड ट्रैवर्स। बोलो हाँ, क्लॉकवाइज क्लोज्ड ट्रैवर्स, क्योंकि इसका ए पॉइंट है, यही इसका स्टार्ट पॉइंट है और यही इसका एंड पॉइंट है। तो अगर एक क्लोज्ड लूप फॉर्मेशन हो रहा है तो इसको आप बोल सकते हैं क्लोज्ड ट्रैवर्स। सिमिलरली दिस इज योर ट्रैवर्स ए बी सी डी एंड ई, और इफ यू फॉलो द डायरेक्शन, अगर आप यहां पर डायरेक्शन को फॉलो कर सकते हैं तो वी कैन से दिस इज द, वी आर गोइंग टू कंडक्ट द सर्वे इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो ये क्लोज ट्रैवर्स है बट इसकी डायरेक्शन क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, तो इसको हम लोग बोलने वाले एंटी क्लॉकवाइज क्लोज ट्रैवर्स। अब देखो ये जितनी भी लाइंस आपको दिख रही हैं, आपको ट्रैवर्सिंग करने के लिए इन लाइन की लेंथ को मेजर करना है, लेट्स से L1, L2, L3, L4, L5 एंड सो ऑन। दिस लेंथ मेजरमेंट वी विल परफॉर्म इन द केस ऑफ ट्रैवर्सिंग विद द हेल्प ऑफ द चैन और टेप, जो आपने बोला था चैन और टेप की हेल्प से ये लेंथ आप मेजर कर सकते हैं। हेयर वी कैन डिफाइन द फोर बियरिंग, हेयर वी कैन डिफाइन द बैक बियरिंग, और यू कैन से दिस एंगल वी कैन डिफाइन, डेविएशन एंगल वी कैन डिफाइन, तो थीटा और फाइ। तो यहां पर थीटा और फाइ के मेजरमेंट के लिए आपको चाहिए एंगुलर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट, जिसके लिए आप कंपास को यूज कर सकते हैं, जिसके लिए आप थियोडोलाइट को यूज कर सकते हैं, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसकी हेल्प से आप एंगल मेजर कर सकते हैं, दैट इंस्ट्रूमेंट वी कैन एम्प्लॉय इन द केस ऑफ ट्रैवर्स सर्वे। तो ट्रैवर्सिंग कैन बी डन बाय द कंपास, ट्रैवर्सिंग कैन बी डन बाय द थियोडोलाइट, ट्रैवर्सिंग कैन बी डन बाय द टोटल स्टेशन। सर व्हाट इज क्लोजिंग, क्या होता है क्लोजिंग, मुझे नहीं पता कहां लिखा हुआ क्लोजिंग। तो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द ट्रैवर्सिंग एंड टाइप्स ऑफ ट्रैवर्सिंग, पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, ये बातें समझ में आ गई हो तो एक बार सभी लोग कंफर्म कर देंगे चैट बॉक्स में कि हां सर बात समझ में आ गई है। और सर क्लोजिंग का कुछ प्रॉब्लम करा सकते हैं, सारे प्रॉब्लम कराएंगे, बस तुम थोड़ा वेट कर लो, ठीक है। जो टॉपिक आप पूछना चाह रहे हैं दैट इज अवर डिस्कशन, उसी के लिए माहौल बन रहा है, ये उसी टॉपिक को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, तो अभी इस पे, इस डिस्कशन पे ध्यान दो, जहां तुम जाना चाह रहे हो वहां पहुंच जाएंगे, बस थोड़ी देर में पहुंचने वाले हैं। अभी पहले बेसिक को समझो, बैकग्राउंड है टॉपिक का, ठीक है भाई, सब होगा सब होगा, बताने ही तो आए, सब बता के जाएंगे, तुम्हें क्या लग रहा है। जितना मुझे आता है उतना मैं तुम्हें पूरा सिखा दूंगा, गारंटी इस बात की। चले आगे बातचीत करें। चलो तो इतनी बातों के बाद तुमने डिसाइड कर लिया है कि सर हम करेंगे अब ट्रैवर्सिंग, हम करेंगे अब ट्रैवर्स सर्वे, और ट्रैवर्स सर्वे के लिए लीनियर मेजरमेंट के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज कर लेते हैं। अरे जो पढ़ चुके हो वही यूज करो ना। तो लीनियर मेजरमेंट के लिए सर हम यूज करेंगे टेप को, और एंगुलर मेजरमेंट के लिए हम यूज करेंगे, एंगुलर मेजरमेंट के लिए हम यूज करेंगे कंपास को। क्यों? क्योंकि टेप सर्वे के बारे में भी मुझे पूरी जानकारी है और कंपास सर्वे के बारे में भी मुझे पूरी जानकारी है। बेटा कुछ भी नया नहीं है,
तुम जब कंपास सर्वे के बारे में पढ़ रहे थे तब तुम्हें सब कुछ बता दिया गया है इस ट्रैवर्सिंग के बारे में। तो अब प्रॉब्लम क्या होती थी, फॉर एग्जांपल अगर मैं ग्राउंड में कोई एक ट्रैवर्स लोकेट कर रहा था, अगर मैं कोई ग्राउंड में एक ट्रैवर्स लोकेट कर रहा था, लेट्स से समथिंग लाइक दिस, तो दिस वाज द क्लोज ट्रैवर्स इन द केस ऑफ कंपास सर्वे। कंपास सर्वे के केस में आपने इन सभी लाइन की लेंथ को मेजर किया था, बोलो हाँ या ना। इन सभी लाइन की लेंथ को आप मेजर कर चुके हैं, L1, L2, L3, L4, L5, वी हैव मेजर्ड, ये मेजरमेंट आपने कर लिए टेप की हेल्प से, और आप हर लाइन की बियरिंग मेजर करके बैठे हुए हो। लेट से दिस एंगल इज थीटा 1, दिस एंगल इज थीटा 2, दिस एंगल इज थीटा 3, दिस एंगल इज थीटा 4, दिस एंगल इज थीटा 5। ऑल दीज आर द फोर बियरिंग्स। वी हैव ऑल्सो मेजर द बैक बियरिंग्स, लेट से 5 1, लेट से 5 2, लेट से दिस एंगल इज 5 3, लेट से दिस एंगल इज गोइंग टू बी 5 4, एंड लेट से दिस एंगल इज गोइंग टू बी 5 5, सो ऑन। तो इन शॉर्ट वी हैव मेजर्ड ऑल द फोर बियरिंग्स एंड बैक बियरिंग्स एंड लेंथ ऑफ द लाइन। ये आपके कंपास सर्वे में आप ऑलरेडी कर चुके हैं। तो जब आपने इस डिटेल को प्लॉट करना शुरू किया, जब आपने इस डिटेल को प्लॉट करना शुरू किया पेपर में, तो हालात क्या हो सकता है? पहली पॉसिबिलिटी तो ये है कि आपको एज इट इज ट्रैवर्स मिल जाए, लेकिन मोस्टली यू विल फाइंड द सिचुएशन विल बी समथिंग लाइक दिस, कुछ इस तरीके के हालात तुम्हें मिलने वाले हैं। तो दिस इज गोइंग टू बी योर पॉइंट ए, दिस इज गोइंग टू बी योर पॉइंट बी, दिस इज गोइंग टू बी पॉइंट सी, दिस इज गोइंग टू बी पॉइंट डी ई, बट दिस पॉइंट विल बी ए डैश, दिस पॉइंट विल बी ए डैश। यार ऐसा क्या हो गया कि जो क्लोज ट्रैवर्स ग्राउंड में था, जब आप उसका मैप बना रहे पेपर में, तो ये तो एक ओपन ट्रैवर्स दिख रहा है, क्योंकि इसका स्टार्ट पॉइंट है ए और इस ट्रैवर्स का एंड पॉइंट है ए डैश। यहां पर ए स्टार्ट भी था और यहां पर ए एंड भी था। जब स्टार्ट और एंड पॉइंट सेम पॉइंट था तो उसको आपने बोला था क्लोज ट्रैवर्स, लेकिन जब उसी डिटेल को मैंने प्लॉट किया, उसी डिटेल को मैंने प्लॉट किया पेपर में, तो आई एम गेटिंग द टू डिफरेंट पॉइंट्स फॉर द स्टार्टिंग एंड द एंड ऑफ द ट्राइवर। हाँ क्या वाई नो डिजिटल बोर्ड सर? नहीं समझ पाया क्या पूछ रहे हो? लेटिट्यूड एंड डिपार्चर। अच्छा बहुत बढ़िया, तो इसका मतलब क्या है? ऑब्वियसली इट इज इंडिकेटिंग सम एरर, कुछ ना कुछ तो एरर करी ना तुमने, कुछ ना कुछ तो एरर करी, जिसकी वजह से ये ग्राउंड का क्लोज ट्रैवर्स, इस ग्राउंड का जो क्लोज ट्रैवर्स था वो पेपर पे क्लोज ट्रैवर्स नहीं है। स्मार्ट बोर्ड की बात कर रहा है, मार्किंग गलत होगी तो। हाँ कुछ ना कुछ तो एरर करी ना तुमने, कुछ ना कुछ तो एरर आपने यहां पर करी है। यस और नो, ये इंपॉर्टेंट है मेरे लाल। इसी एरर को बोलते हैं, जो तुम पूछना चाह रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, इसी को बोलते हैं क्लोजिंग एरर, या फिर एरर ऑफ क्लोजर। क्लोजिंग एरर या फिर एरर ऑफ क्लोजर, बात समझ में आ गई कि नहीं? तो ऑब्जेक्टिव तो अभी भी वही है कि अपने को करेक्ट मैप बनाना था, अपने को करेक्ट मैप बनाना था। ये अगर आप इस तरीके से मैप पे डिटेल को, इस तरीके से डिटेल को लोकेट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली इट इज नॉट गोइंग टू बी द करेक्ट मैप, इट इज नॉट गोइंग टू बी द, कुछ भी हो सकता है एरर। तुम जैसी कर दो, अगर एरर करोगे, अगर ओपन ट्रैवर्स क्लोज हो जा रहा है, क्लोज ट्रैवर्स ओपन हो जा रहा है, तो दोनों ही केस में एरर हो रही है। अरे लड़ो नहीं, तुम लोग तो अलग ही विद्रोह चालू कर दिया आपस में। इग्नोर इग्नोर इग्नोर, डिस्कशन पे ध्यान दो बेटा, तुम्हारे लिए कंसेप्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सब फालतू चीजों मत पढ़ो, ठीक है? तो चैट बॉक्स में तुम लोग अलग ही चालू हो गए, छोड़ दो इग्नोर।
कंसंट्रेट ऑन द इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, तो तुम अलग ही भाग रहे हो। तो यस, ड्यू टू सम एरर, किसी भी एरर की वजह से ये क्लोजिंग एरर आ गई है। जनरली ये आपको ऑब्जर्व करना पड़ रहा है, इन द केस ऑफ वी विल ऑब्जर्व इन द केस ऑफ क्लोज ट्रैवर्स के केस में हम लोग बात करने वाले हैं। हाँ, लोकल अट्रैक्शन की वजह से ये एरर हो सकती है, ये एरर हो सकती है ड्यू टू द पर्सनल एरर, कोई भी रीजन हो सकता है, दैट इज नॉट अवर कंसर्न हेयर, बट मेन ऑब्जेक्टिव वी वॉन्ट टू एलिमिनेट दिस एरर। अब इस एरर को हटाना है। अच्छा भाई, हम चाहते हैं अगर ग्राउंड का कोई क्लोज ट्रैवर्स था तो उसका मैप भी क्लोज ट्रैवर्स ही बने, और इस एरर को हटाने के लिए जो अब हम लोग टॉपिक पढ़ने वाले हैं, इसी को बोलते हैं लैटिट्यूड एंड डिपार्चर। अभी बहुत बेहतरीन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है लैटिट्यूड एंड डिपार्चर का, बहुत अच्छा कंसेप्ट पढ़ने जा रहे हैं लैटिट्यूड। तुम एक काम करो, कर लो पहले आपस में, तुम्हें मैंने दिए 30 सेकंड, खेल लो आपस में, फिर इधर पढ़ लेंगे। पढ़ाई पे कोई ध्यान नहीं, पंचायत करवा लो, खेलो। हो गया, तो लेटिट्यूड और डिपार्चर कंसेप्ट क्या है, विद द हेल्प ऑफ द लेटिट्यूड, विद द हेल्प ऑफ द डिपार्चर हम क्या कर सकते हैं, इस क्लोजिंग एरर को हम समझने की कोशिश करेंगे। अब होता क्या है लैटिट्यूड और होता क्या है डिपार्चर, इस बात को समझो। कोई एक लाइन ले लेते हैं, लेट्स से, तो ये आपका क्वाड्रेंट सिस्टम है, तुम सभी जानते हो इसको, आप बोलते थे दिस इज गोइंग टू बी योर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ एंड साउथ। लेट्स से दिस इज एनी लाइन ओ ए, ये अपने पास कोई भी एक लाइन है ओ ए, ये कोई लाइन है OA, OA लाइन की अगर आपको बियरिंग मेजर करनी है, OA लाइन की अगर कोई आपको बियरिंग मेजर करनी है, तो लेट्स से दिस एंगल इज थीटा, वी विल मेजर द बियरिंग्स फ्रॉम द नॉर्थ इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। पूरे ट्रैवल सर्वे में आप हमेशा जो बियरिंग का रिप्रेजेंटेशन करेंगे वो WCB में करेंगे। क्यों करेंगे, अभी आपको थोड़ी देर में बात समझ में आ जाएगी। We will always measure the bearing of all the lines in WCB system. और WCB system में जब आप किसी भी लाइन की बियरिंग को मेजर करते थे तो आप नॉर्थ से एंगल लेते थे इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो कैन आई से दिस थीटा विल बी द होल सर्कल बियरिंग ऑफ द लाइन ओ ए, कोई तकलीफ नहीं है, कर चुके हैं ऐसा, समझो ध्यान से। वॉट इज द लेटिट्यूड, लैटिट्यूड इज द प्रोजेक्शन ऑफ अ लाइन ऑन नॉर्थ साउथ एक्सिस, दिस इज गोइंग टू बी योर नॉर्थ साउथ एक्सिस। ये जो एक्सिस तुम्हें वर्टिकल एक्सिस दिख रही है, दिस इज गोइंग टू बी योर नॉर्थ साउथ एक्सिस, बोल सकते हैं ऐसा, बोलो। एंड सिमिलरली दिस मे बी योर ईस्ट, अरे अरे अरे, ये जो एक्सिस तुम्हें देखने को मिल रही है, दिस इज योर ईस्ट वेस्ट एक्सिस। हाँ बिल्कुल सही, ठीक है, तो दिस इज योर गोइंग टू बी ईस्ट वेस्ट एक्सिस, ये समझ में आ गया। अब ध्यान से समझना, हाउ वी आर डिफाइनिंग द लैटिट्यूड ऑफ एनी लाइन, तो किसी भी लाइन का लैटिट्यूड का मतलब क्या, उस लाइन का प्रोजेक्शन, उस लाइन का प्रोजेक्शन अगर आप ले रहे हैं नॉर्थ और साउथ एक्सिस में, तो मैं नहीं लगता है कि इस एग्जाम्पल में अगर मुझे ओ ए का प्रोजेक्शन लेना है तो आई विल टेक द प्रोजेक्शन ऑफ ओ ए इन द नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, दैट विल बी समथिंग लाइक दिस।
अगर ये इसकी लेंथ एल थी, इफ द लेंथ ऑफ दिस लाइन ओ ए वॉज एल, दिस एंगल इज थीटा, तो मैं नहीं लगता बेटा इस प्रोजेक्शन की जो वैल्यू हो जाएगी दैट इज गोइंग टू बी एल कॉस थीटा, दैट इज गोइंग टू बी एल कॉस थीटा. सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द डिपार्चर, वी विल टेक द डिपार्चर, वी विल टेक द प्रोजेक्शन ऑफ एनी लाइन इन द ईस्ट वेस्ट एक्सिस, इन द ईस्ट वेस्ट एक्सिस, तो इसको क्या बोला, दिस मेजरमेंट विल बी इक्वल टू, ये मेजरमेंट कितना होने वाला है, तो दिस विल बी इक्वल टू एल साइन थीटा, एल साइन थीटा. ये जो एल कॉस थीटा दिख रहा है ना बेटा, इसी को बोलते हैं लैटीट्यूड, और ये जो एल साइन थीटा दिख रहा है आपको, इसी को बोलते हैं डिपार्चर ऑफ एनी लाइन. किसी भी लाइन का जिसका आपको होल सर्कल बियरिंग पता था, यू कैन टेक द प्रोजेक्शन कंपोनेंट, समझ ले यार, यू कैन टेक द प्रोजेक्शन ऑफ दैट लाइन. तो एल का थीटा अगर पता है, एल पता है, तो वी कैन टेक द प्रोजेक्शन ऑन द नॉर्थ साउथ एक्सिस, जिसको आपने बोल दिया लैटिट्यूड, एंड दैट विल बी एल कॉस थीटा. अगर वही प्रोजेक्शन, उसी लाइन का प्रोजेक्शन आप ईस्ट वेस्ट एक्सिस में ले रहे हैं, उसको आपने बोल दिया डिपार्चर, दैट इज द एल साइन थीटा. इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं? अब यहां पर हुआ थोड़ा सा कंफ्यूजन, यहां पर हुआ थोड़ा सा कंफ्यूजन, और कंफ्यूजन क्या हो रहा पता है, कि सर अगर प्रोजेक्शन नॉर्थ में भी ले सकते हैं, अगर प्रोजेक्शन साउथ में भी ले सकते हैं, तो कैसे पता चलेगा कि कब प्रोजेक्शन नॉर्थ में लिया गया है और कब प्रोजेक्शन साउथ में लिया गया है. ये कंफ्यूजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है यार? ऑब्वियसली अब आप प्रोजेक्शन नॉर्थ में ले रहे हैं, साउथ में ले रहे हैं, मुझे कैसे पता चलेगा? आप तो नॉर्थ साउथ एक्सिस की बात कर रहे हैं ना, यस और नो? तो आपने बोला नॉर्थ पे जो भी प्रोजेक्शन होंगे उसके लिए हम पॉजिटिव साइन यूज करेंगे. अभी तो बताया ही नहीं कर रहा, रिपीट इसका अलग चल रहा है, अभी तो कंसेप्ट डिस्कस ही हो रहा है. तो नॉर्थ पे जो भी प्रोजेक्शन आप लेने वाले हैं उनको मैं पॉजिटिव से रिप्रेजेंट कर दूं अगर, तो साउथ के प्रोजेक्शन के लिए क्या हम नेगेटिव साइन यूज कर सकते हैं? तो साउथ के प्रोजेक्शन के लिए क्या हम नेगेटिव साइन यूज कर सकते हैं? सिमिलरली ईस्ट के डिपार्चर के लिए अगर मैं पॉजिटिव साइन ले रहा हूं, ईस्ट के डिपार्चर के लिए अगर मैं पॉजिटिव साइन ले रहा हूं, तो क्या वेस्ट के डिपार्चर के लिए मैं नेगेटिव साइन ले सकता हूं? बिल्कुल ले सकता हूं. तो डिफाइन करते हैं जरा, पहले थोड़ा लिख देते हैं, अदरवाइज थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे कि लैटिट्यूड ऑफ एनी लाइन होता क्या है, लैटिट्यूड होता क्या है. तो इट इज द, हाँ बिल्कुल ठीक, जो नोटेशन जनरली आप यूज करते रहते हैं सेम उन्हीं की बात चल रही है. तो प्रोजेक्शन ऑफ अ लाइन ऑन नॉर्थ साउथ एक्सिस इज कॉल्ड लैटिट्यूड. किसी भी लाइन का प्रोजेक्शन अगर आप नॉर्थ और साउथ एक्सिस में ले रहे हैं तो इसको आप बोल सकते हैं लैटिट्यूड. इट इज कंसीडर्ड पॉजिटिव ऑन नॉर्थ एक्सिस, और इसी को बेटा हम बोलते हैं नॉर्थिंग, एंड नेगेटिव ऑन साउथ एक्सिस, इसी को हम लोग बोलेंगे साउथिंग. तो ये नोटेशंस आपने, ये साइन कन्वेंशन आपने यूज कर लिया कि अगर नॉर्थ पे प्रोजेक्शन आ रहा है तो उसको हम पॉजिटिव लैटिट्यूड बोल देंगे, अगर साउथ पे प्रोजेक्शन आ रहा है तो उसको हम नेगेटिव लैटिट्यूड बोल देंगे. लैटिट्यूड का मतलब है प्रोजेक्शन ऑफ एनी लाइन ऑन द नॉर्थ साउथ एक्सिस. बोलो भाई बात समझ में आ गई कि नहीं? ये थ्योरी लिखी हुई है और ये इसका तुम्हें मैंने प्रैक्टिकल करके दिखाया. ओ ए लाइन का जो लैटिट्यूड होगा दैट विल बी एल कॉस थीटा, प्रोजेक्शन ऑफ दैट लाइन इन द नॉर्थ और साउथ एक्सिस. क्योंकि ये प्रोजेक्शन आपने नॉर्थ में लिया है तो क्या मैं इसको पॉजिटिव लैटिट्यूड बोल सकता हूं?
तो क्या मैं इसको पॉजिटिव लैटिट्यूड बोल सकता हूं, येस और नो? सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द डिपार्चर, वी नीड द प्रोजेक्शन ऑफ दिस लाइन ओ ए ऑन द ईस्ट वेस्ट एक्सिस, बिकॉज हेयर वी आर टेकिंग द प्रोजेक्शन ऑन द ईस्ट, दैट्स व्हाई कैन आई से दिस डिपार्चर विल बी पॉजिटिव इन नेचर, दिस डिपार्चर विल बी पॉजिटिव इन नेचर। तो सेम कहानी क्या डिपार्चर के लिए भी लिख सकते हैं? सेम कहानी क्या हम डिपार्चर के लिए भी लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं। प्रोजेक्शन ऑफ अ लाइन ऑन ईस्ट वेस्ट एक्सिस इज कॉल्ड डिपार्चर। बात करें पॉजिटिव कब लोगे, तो जब आप लेने वालों ईस्ट एक्सिस में, और इसी को बोलते हैं ईस्टिंग। नेगेटिव कब लोगे, जब ये डिपार्चर लोगे आप वेस्ट में, वेस्ट एक्सिस में, तो इसको आप बोलते हैं वेस्टिंग। तो कोई भी टर्म, कोई भी नोटेशंस आपसे पूछे जा सकते हैं। यहां तक की बात समझ में आ गई, तो फिर आगे बात चले। यार इतनी बातों से तो ये बात समझ में आ गई है, इतनी बातों से तो ये बात समझ में आ गई है कि पोजीशन लाइन आपकी कहां पर है, इसके बेसिस पे लैटिट्यूड और डिपार्चर के साइन चेंज हो सकते हैं। तो अब तक जो डिस्कशन किया है, अब तक जो डिस्कशन किया उसके बेसिस पे तो ये बोला केवल, ये साइन कन्वेंशन तुमने ले लिए कि दिस इज गोइंग टू बी द पॉजिटिव, दिस इज गोइंग टू बी द नेगेटिव, दिस इज गोइंग टू बी द पॉजिटिव एंड दिस इज गोइंग टू बी द नेगेटिव, दिस इज योर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ एंड साउथ। क्लियर है बेटा यहां तक की बात? तो ऑब्वियसली कहां पर लाइन है आपकी, किस क्वाड्रेंट में लाई कर रही है, उसके बेसिस पे लैटिट्यूड और डिपार्चर की पोजिशन पे फर्क पड़ेगा, साइन पे फर्क पड़ेगा। जैसे लाइन ओ ए थी, जैसे लाइन ओ ए थी, तो आपने बोला था इसका लैटिट्यूड जो होगा वो पॉजिटिव होगा और डिपार्चर जो होगा वो भी पॉजिटिव होगा। चलो अब मुझे नहीं पता है, अब आप मुझे बताएंगे, लेट्स से दिस इज द लाइन ओ बी, लेट्स से दिस इज द लाइन ओ सी, लेट्स से दिस इज द लाइन ओ डी, ये लाइन है लो, बस मुझे केवल अभी लैटिट्यूड और डिपार्चर के साइन बताओ। सर क्वेश्चन करा दो। अरे मेरे लाल कंसेप्ट तो पढ़ ले, आगे पीछे भाग रहे हो यार तुम, अभी कंसेप्ट नहीं पढ़े, सीधे क्वेश्चन कर लें, तुम ही बता दो फिर क्या करना है। आ जाओ, तो मैं अभी आपसे लैटिट्यूड और डिपार्चर के, अगर लाइन की पोजीशन अलग अलग क्वाड्रेंट में है तो क्या पोजीशन होने वाली है, क्या साइन कन्वेंशन होने वाले हैं वो बता दो। तो फॉर एग्जाम्पल इफ आई टॉक अबाउट द लाइन ओ बी, अगर ओ बी लाइन की बात करेंगे तो लैटिट्यूड वी विल टेक ऑन द साउथ, लैटिट्यूड वी विल टेक ऑन द साउथ, यस और नो? तो लैटिट्यूड विल बी निगेटिव। If I talk about the departure of this line, departure we will take on the east. So departure क्या होने वाला है? That will be positive. Yes or no? हो जाएगा ऐसा भाई? कोई दिक्कत? If I talk about the line OC, तो latitude will be on the south. Latitude is going to be negative. Departure is going to be on the west. This is going to be also negative. If I talk about the line OD, the latitude will be positive and the departure will be negative. Is there any doubt to anyone in the sign convention? Sign convention mein koi problem hai kisi ko?
साइन कन्वेंशन जो आपने असाइन किए हैं, इज देयर एनी प्रॉब्लम टू एनीवन टिल नाउ? क्लियर है? अब कुछ बातें सर, ये मैनुअली अगर मुझे साइन अप्लाई करना पड़ेगा प्लस माइनस, तब तो मैं परेशान हो जाऊंगा, कब प्लस होगा कब माइनस होगा, सर ये मेरे से नहीं हो पाएगा। कुछ ऐसा अरेंजमेंट कर दीजिए कि मुझे साइन वाइन ध्यान ही ना देने पड़े, मैं सिंपल वैल्यू पुट करूं और जो भी साइन हो जो भी पोजिशन हो वो ऑटोमेटिकली आ जाए। क्या तरीका है इसका बताओ, क्या तरीका है? तो कुछ नोट पॉइंट है, समझते हैं अभी एक एक करके। बिल्कुल बिल्कुल, तो आपने बोला जब कभी भी लैटिट्यूड एंड डिपार्चर की बात होगी, जब कभी भी मुझे किसी भी लाइन का लैटिट्यूड एंड डिपार्चर चाहिए होगा, तो लैटिट्यूड एंड डिपार्चर वी विल कंसीडर ऑलवेज बाय यूजिंग डब्ल्यू सी फोर बियरिंग ऑफ द लाइन। पहला पॉइंट तो यह ध्यान देना है कि जब कभी भी जब कभी भी आप लैटिट्यूड या डिपार्चर की बात करेंगे, तो वी विल कैलकुलेट द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर यूजिंग द फोर बियरिंग। बैक बियरिंग की हमें यहां पर जरूरत नहीं है, बैक बियरिंग की हमें यहां पर जरूरत नहीं है। और अगर मैं ये बियरिंग थीटा, अगर ये बियरिंग में थीटा जो है इसको मैं डब्ल्यू सी बी में कंसिडर कर लू, अगर ये बियरिंग थीटा में डब्ल्यू सी बी में कंसिडर कर लू, तो तुम्हें नहीं लगता जैसे जैसे थीटा की वैल्यू चेंज होगी, जैसे जैसे इस थीटा की वैल्यू चेंज होने वाली है, साइन और कॉस के साइन भी चेंज होने लगेंगे? बोलो, फर्स्ट क्वाड्रेंट साइन कॉस के साइन अलग अलग, सेकेंड क्वाड्रेंट साइन अलग अलग, तो द साइन कन्वेंशन विल बी ऑटो कंसीडर्ड बाय द साइन थीटा एंड द कॉस थीटा। बोलो, अगर इस थीटा को डब्ल्यू सी बी में ले लेंगे, देन नेचर, किस नेचर की आप बात कर रहे हो, प्लस और माइनस की, यस और नो? इट विल बी ऑटो कंसीडर्ड बाय द, इट विल बी ऑटो कंसीडर्ड बाय द साइन थीटा एंड कॉस थीटा। तो फिर आपको अब अलग से कोई साइन कन्वेंशन अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जब कभी भी हम लैटिट्यूड एंड डिपार्चर डिफाइन करेंगे, वी विल डिफाइन द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर विद द हेल्प ऑफ द फोर बियरिंग, पहला पॉइंट। और ये जो फोर बियरिंग आप थीटा की बात कर रहे हैं, इसको हम कंसीडर करेंगे डब्ल्यू सी बी में, क्योंकि डब्ल्यू सी बी में जो एंगल होता था, द रेंज ऑफ द एंगल इन द केस ऑफ डब्ल्यू सी बी वॉज 0 to 360 degree। सभी क्वाड्रेंट की बात कर लेगा वो, और हर क्वाड्रेंट में साइन और कॉस के टर्म, साइन इन्हीं साइन को तो फॉलो करेंगे। ये जो साइन कन्वेंशन आपने लिख रखे हैं, दैट विल फॉलो द सेम साइन कन्वेंशन, यस और नो? तो इन दैट केस वी नीड नॉट टू अप्लाई द साइन मैनुअली, अलग से आपको साइन अप्लाई करने की कोई भी जरूरत नहीं होगी। जल्दी से सभी लोग कंफर्म कर दो, ये पॉइंट वन और पॉइंट टू समझ में आ गया कि नहीं? बेटा अगर आरबी और क्यूबी सिस्टम यूज करोगे, तो आरबी और क्यूबी सिस्टम में किसी भी लाइन की बेयरिंग जो है वो 0 से लेकर 90 के बीच में वेरी करती है, अगर आपको आरबी और क्यूबी सिस्टम की कैरेक्टरिस्टिक से याद हो। तो वह फर्स्ट क्वाड्रेंट ले लो, सेकंड क्वाड्रेंट ले लो, थर्ड क्वाड्रेंट ले लो, फोर्थ क्वाड्रेंट ले लो, वहां पर हमेशा एंगल 0 to 90 वेरी करेगा। व्हाट अबाउट द साइन, व्हाट अबाउट द साइन? बिल्कुल, तो अगर साइन थीटा कॉस थीटा फोर बियरिंग के टर्म्स में होल एंगल, बिकॉज इन द केस ऑफ होल सर्कल बियरिंग वी विल मेजर द एंगल फ्रॉम द नॉर्थ इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, द रेंज विल बी 0 to 360 degree। हर क्वाड्रेंट में साइन और कॉस के साइन बदल जाएंगे, यस और नो? पॉइंट इज क्लियर? यहां तक की बात क्लियर होगी भाई?
और अगर क्लियर हो गई है तो बता दो, फिर आगे एक इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। एवरीवन कंफर्म इन द चैट बॉक्स द डिस्कशन इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। बिल्कुल बेटा, एग्जाम्पल भी करेंगे, अभी सब एग्जाम्पल करेंगे, डोंट वरी। चलो भाई अगला डिस्कशन देखो। अगर किसी एक क्लोज ट्रैवर्स की बात करें, ठीक है, अगर किसी एक लेटीट्यूड एंड डिपार्चर, सब होगा, पेशेंस हो रहा है क्या तुम लोगों का? लेटिट सीखने में कभी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, पता है तुम्हें कि नहीं? सीखने में कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, टेक योर टाइम, अपना टाइम लीजिए। और अगर अभी सीखने में जल्दबाजी करेंगे तो फिर मैदान जंग में दिक्कत होने वाली है, समझ रहे हो? तो अभी बिल्कुल तसल्ली से, इत्मीनान से कंसेप्ट को समझने की कोशिश करो। बहुत अप्लीकेशन करेंगे, अभी अप्लीकेशन करा रहा हूं मैं। तो लैटिट्यूड एंड डिपार्चर फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, कोई भी एक क्लोज ट्रैवर्स ले लो, कोई भी एक क्लोज ट्रैवर्स ले लो, और उस क्लोज ट्रैवर्स के लिए लैटिट्यूड एंड डिपार्चर का गेम आज समझ के देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है यार, अब तुम्हें कैसे बताऊं, मैं कैसे तुम्हें समझाएं कि ये कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अच्छा सवाल यहां से देखने को मिलेगा। समझ रहे हो? You will get very good question from this topic. और already they have asked एक से एक बेहतरीन। Use क्या है? Use जानने के लिए क्लास को शुरू से ज्वाइन करना पड़ता है, समझ रहे हो राहुल? बीच में आने से यूज नहीं पता चलता है। तो शुरू के 15 मिनट इस लेक्चर में यूज की ही बात करी गई है कि लैटिट्यूड और डिपार्चर का यूज क्या है। तो लैटिट्यूड और डिपार्चर अब आप डिफाइन करना चाह रहे हैं फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स। चलो भाई देखो, कोई भी एक क्लोज ट्रैवर्स ले लो, जो तुम्हारा मन करे, जैसा तुम्हें अच्छा लगे, ये लो। ये ट्रैवर्स कैसा दिख रहा है? ये ट्रैवर्स दिख रहा है क्लोज ट्रैवर्स, ठीक है। तो मान लो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है और डी पॉइंट है। बिकॉज Here the A and A is the start point and A is also a end point. इसलिए आपने इसको बोल दिया क्लोज ट्रैवर्स। समझना जरा ध्यान से, कितनी लाइनें दिख रही? चार लाइनें दिख रही। मान लो AB की जो लेंथ है, लेट्स से ये L1 है, टेप से मेजर कर लोगे तुम। BC की जो लेंथ है, लेट्स से ये L2 है, CD की जो लेंथ है वो L3 है, और DA की जो लेंथ है वो L4 है। बहुत बढ़िया। क्या इन सभी लाइनों का मैं लेटीट्यूड और डिपार्चर निकाल सकता हूं? कैन आई कैलकुलेट द लेटीट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ ऑल दीज लाइंस? बोलो हाँ या ना। क्या इन सभी लाइनों का हम लेटीट्यूड और डिपार्चर निकाल सकते हैं? हम बिल्कुल निकाल सकते हैं, अगर मुझे हर लाइन की फोर बियरिंग पता हो WCB में। हर लाइन की अगर फोर बियरिंग पता है WCB में, वी कैन कैलकुलेट द लैटिट्यूड, वी कैन कैलकुलेट द डिपार्चर। और भैया बियरिंग कैसे मेजर करेंगे? ये L1, L2, L3, L4 तुमने कैसे मेजर किया है? दिस L1, L2, L3, L4 यू हैव मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ द टेप। सिमिलरली यू कैन मेजर द बियरिंग्स θ1, θ2, θ3। The four bearing of the all the lines in WCB system we can measure with the help of the compass. बोलो भाई, तो थीटा, थीटा वन, थीटा टू, थीटा थ्री सब पता है तुम्हें, तो थीटा और एल सब पता है। तो नाउ द ऑब्जेक्टिव इज टू कैन वी फाइंड आउट द लेटीट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइन्स फॉर दिस क्लोज ट्रैवर्स। कोशिश कर सकते हैं सर। मेरे लाल जरा ध्यान से देखना। पहली लाइन को पकड़ो, कंसीडर द फर्स्ट लाइन AB। और अगर AB लाइन, अबे दिस इज गोइंग टू बी योर ईस्ट,
दिस इज गोइंग टू बी योर वेस्ट, दिस इज गोइंग टू बी योर नॉर्थ एंड दिस इज गोइंग टू बी योर साउथ. इफ आई टॉक अबाउट द लाइन ए बी, ए बी लाइन की अगर मैं बात करता हूं, द प्रोजेक्शन ऑफ दिस लाइन आई विल टेक ऑन द नॉर्थ और साउथ. जल्दी बताओ, ए बी लाइन का अगर लैटिट्यूड निकालना है तो इस लैटिट्यूड के लिए वी विल कंसीडर द प्रोजेक्शन ऑन द नॉर्थ और ऑन द साउथ. टेल मी, प्रोजेक्शन कहां पर लिया जाएगा? वेयर वी विल टेक द प्रोजेक्शन ऑफ नॉर्थ. बहुत बढ़िया अमरे लाल, अगर नॉर्थ में प्रोजेक्शन ले रहे हो पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा? अगर ये एंगल थीटा है, अगर ये लेंथ L1 है, मानो या ना मानो इस लाइन का जो प्रोजेक्शन होगा वो कुछ इस तरीके का मिलने वाला है. दिस विल बी द लैटिट्यूड, दिस विल बी द लैटिट्यूड ऑफ द फर्स्ट लाइन. ये आपके ए बी लाइन का लैटिट्यूड होगा, होगा या नहीं होगा? एंड दैट इज गोइंग टू बी L cos थीटा, That is going to be your L cos theta. बिल्कुल सही बोल रहा हूं, ये latitude जो होगा वो positive होगा. बहुत बढ़िया. If I talk about the departure of this line AB, अगर इस AB line के departure की बात करते हैं तो if you know the length, if you know the theta, can I say this is going to be the departure projection on the east? तो ये लाइन और ये लाइन तो बराबर ही है ना मेरे भाई, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं, इट इज द डिपार्चर ऑफ द लाइन वन. दिस इज द लैटिट्यूड ऑफ लाइन वन, दिस इज द डिपार्चर ऑफ लाइन वन, और इसको हटा दो. इन दिस वे वी कैन, और ईस्ट पे अगर लिया है तो ऑब्वियसली दिस इज गोइंग टू बी पॉजिटिव. बोले बात समझ में आ गई कि नहीं? ये बात समझ में आ गई कि नहीं? जल्दी बताओ, किसी को कोई तकलीफ, किसी को कोई प्रॉब्लम? आ गया, बहुत बढ़िया, अभी तो खेल शुरू हुआ है. नाउ लेट्स मूव टू द पॉइंट लाइन बीसी. Now let's talk about the line BC. तो BC की अगर बात करें तो this is going to be your east, this is going to be your west, this is going to be your north and this is going to be your south. बेटा BC line का जो projection होगा ना वो अगर north और south में बात करें तो वो south में जाएगा. अब तो मान ही गए होगे कि नहीं मानोगे अभी भी? ये लो, यही तो projection होने वाला है. अरे इसी line को तो मैं यहां पे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, समथिंग लाइक दिस, यस और नो? और तुम्हें नहीं लगता है दिस इज गोइंग टू बी द लैटिट्यूड ऑफ लाइन टू, दिस इज गोइंग टू बी द लैटिट्यूड ऑफ द लाइन टू, और बिकॉज वी आर टेकिंग ऑन द साउथ वी कैन से दिस लैटिट्यूड विल बी निगेटिव. इफ आई टॉक अबाउट द डिपार्चर ऑफ द लाइन बीसी, अगर बीसी लाइन के डिपार्चर की बात करें तो डिपार्चर वी विल टेक ऑन द ईस्ट और ऑन द वेस्ट. जल्दी जल्दी बताओ, लाइन टू का डिपार्चर ईस्ट पे प्रोजेक्शन लोगे या वेस्ट पे? ईस्ट पे. तो तुम्हें नहीं लगता ये कुछ और नहीं है, दिस इज द डिपार्चर ऑफ लाइन टू, और ईस्ट पे है तो ये पॉजिटिव होगा, ईस्ट पे है तो ये पॉजिटिव होगा. कुछ नहीं समझ में आ रहा सर, बताओ यार. बोलो भाई, तब सारे लाइन के लैटिट्यूड डिपार्चर मैं ही निकालूं? बोलो भाई, सारे लाइंस का लैटिट्यूड और डिपार्चर मैं ही कैलकुलेट कर दूं? कुछ करोगे? बोलो हाँ सर करेंगे.
तो कर दो फिर, क्या दिक्कत है, कर ही दो फिर। अब लो, इफ आई टॉक अबाउट द लाइन सी डी, इफ आई टॉक अबाउट द लाइन इफ आई टॉक, बेटा जिस डायरेक्शन में सर्वे किया गया है क्लॉकवाइज ट्रैवर्स, तो ऐसे ही तो मूव करेंगे, ए टू बी, बी टू सी, सी टू डी, देन डी टू ए। तो तुम्हें नहीं लगता है दिस इज गोइंग टू बी द लैटिट्यूड, दिस इज गोइंग टू बी द लैटिट्यूड ऑफ द लाइन्स थ्री, और ये प्रोजेक्शन आप ले रहे हैं साउथ में, तो ये लैटिट्यूड भी होगा नेगेटिव। डिपार्चर की अगर बात करें तो डिपार्चर वी विल टेक ऑन द वेस्ट, तो दिस इज गोइंग टू बी द डिपार्चर ऑफ द लाइन थ्री एंड दिस विल बी ऑल्सो नेगेटिव। यू आर मूविंग फ्रॉम सी टू डी, तो दिस इज गोइंग टू बी योर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये लाइन है, ये लाइन है, ये तो लेटिट्यूड ऑन द साउथ, डिपार्चर ऑन द वेस्ट। कहां नॉर्थ में ले रहे हैं, सी से डी, सी से डी, डायरेक्शन भी ध्यान देनी है भाई, तपस। बोलो भाई, खेल जाओ लास्ट लाइन, दिस इज गोइंग टू बी योर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। व्हाट अबाउट द लाइन डी ए, व्हाट अबाउट द लाइन डी ए, लैटिट्यूड विल बी ऑन द नॉर्थ और साउथ, डी ए लाइन के लिए लैटिट्यूड वी विल टेक ऑन द नॉर्थ। कुछ नहीं बोल रहे हो तुम, कुछ नहीं बोल रहे हो, क्यों नहीं बोल रहे हो, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, तो सबके नंबर नहीं आ जाएंगे। तो दिस इज गोइंग टू बी द लैटिट्यूड ऑफ द फोर्थ लाइन, और ये नॉर्थ में लिया है, तो दिस इज गोइंग टू बी द पॉजिटिव। डिपार्चर ईस्ट में या वेस्ट में, डिपार्चर ईस्ट में या वेस्ट में, वेस्ट में, डी फोर विल बी ऑल्सो निगेटिव। सिंपल सी बात थी, एक ट्रैवर्स के लिए जितनी भी लाइन थी उन सभी लाइन का आपने लैटिट्यूड निकाल लिया, आपने डिपार्चर निकाल लिया, बस इतना किया है। लैटिट्यूड और डिपार्चर कैसे निकालेंगे, यहां पर सब बातें कर रखी थी, और जब ये बातें मैं बता रहा था तो कर रहे थे फालतू की पंचायत, याद है, अभी 5 मिनट पहले की बात है। अब उड़ रहा है, समझ रहे हो, तो उड़ेगा ही फिर। अब अभी जब डिस्कस कर रहा था कंसेप्ट बेसिक, तब तुम्हारे दिमाग में चल रहा था सर ये क्यों नहीं होता, वो क्यों नहीं होता, चल रहा था कि नहीं, 5 ही मिनट में रिजल्ट दिख रहे हैं कि नहीं। तो जिस समय कंसेप्ट डिस्कस किया जाए ना, सब कुछ छोड़ के कंसेप्ट पे ध्यान देना है, नहीं तो फिर उड़ जाता है। हाँ भाई, कितने लोग को समझ में आया और कितने लोग का उड़ गया बता दो। बोलो भाई, पॉइंट इज क्लियर टू एवरीवन, यस और नो? आ गया, बहुत बढ़िया। चले आगे, इतनी मेहनत क्यों करवाई तुमने मेरे से, इतनी मेहनत करी क्यों मेरे लाल, ये आने वाली जो 2 लाइनें मैं लिखने जा रहा हूं ना, ये तुम्हारे दिमाग में छप जानी चाहिए। क्या हो जाना चाहिए, छप जाना चाहिए। अगर इस पूरी एनालिसिस को मैं ध्यान से देखता हूं, अगर इस पूरी एनालिसिस को मैं ध्यान से देखता हूं, तो मैं नहीं लगता है कि फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, फॉर
फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स किसी भी क्लोज ट्रैवर्स के लिए, किसी भी क्लोज ट्रैवर्स के लिए अगर मैं सभी लाइंस के लैटिट्यूड का अल्जेब्रिक समेशन ले लूं, अल्जेब्रिक समेशन ऑफ ऑल द लैटिट्यूड्स ऑफ ऑल द लाइंस फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, पकड़ो जरा, लैटिट्यूड वन पॉजिटिव, लैटिट्यूड वन पॉजिटिव, लैटिट्यूड टू निगेटिव, लैटिट्यूड थ्री निगेटिव, लैटिट्यूड फोर पॉजिटिव। मेरे लाल मुझे इसकी वैल्यू तो नहीं पता है, लेकिन मुझे पता ये होगा जीरो, होना चाहिए नहीं है, अजब बात कर रहा, होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, है, दोनों बातों में फर्क है। अभी एनालिसिस कर रहे हैं, तो जब आपने किसी भी एक क्लोज ट्रैवर्स की सभी लाइन के लेटिट्यूड्स को निकाला, उनका अल्जेब्रिक समेशन लिया, तो भैया ये जीरो आ रहा है। अब कुछ बुद्धिजीवी पूछेंगे कि सर यहां पे वैल्यू तो है नहीं, आपको कैसे पता जीरो आ रहा है, तब तो उसके लिए फिर आप कुछ नहीं कर सकते। ऐसा डाउट तो नहीं आ रहा किसी दिमाग में कि ये L1, L2, L3, L4 के, अरे मेरे लाल, ये L1 और L4 का जो समेशन है वो L2 और L3 के बराबर ही तो होगा। यस और नो? डिस्टेंस देख लो ना, L1 और L4 का समेशन जो है उतना ही तो L2 और L3 का समेशन है। इधर पॉजिटिव इधर निगेटिव वैल्यू पुट कर दी जीरो। अगली गोल्डन लाइन, किसी भी क्लोज ट्रैवर्स के, किसी भी क्लोज ट्रैवर्स के अगर सभी डिपार्चर्स का एल्जेब्रिक सम लेते हैं, तो D1 और D2 पॉजिटिव प्लस D1 प्लस D2, D3 और D4 निगेटिव, माइनस D3 माइनस D4, मेरे लाल ये जीरो होगा, मेरे लाल ये जीरो होगा। बोलो हाँ, तो जब जब आज के बाद आप सुनेंगे क्लोज ट्रैवर्स, कहीं पे भी लिखा हुआ दिख जाएगा, कहीं पे भी कोई बोलेगा क्लोज ट्रैवर्स, तुम्हें सबसे पहली बात क्या याद आएगी पता है? तो आज के बाद तुमको क्लोज ट्रैवर्स सुनते ही सबसे पहली बात याद आनी चाहिए कि फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स द एल्जेब्रिक समेशन ऑफ ऑल द लेटिट्यूड्स शुड बी इक्वल टू जीरो एंड द एल्जेब्रिक समेशन ऑफ ऑल द डिपार्चर शुड बी इक्वल टू जीरो। अब एक डाउट आ रहा होगा लोगों के दिमाग में, सर ये तो आपने अपने मर्जी से एक ट्रैवर्स ले लिया है, ये तो अपने मर्जी से आपने एक ट्रैवर्स ले लिया, इसका जीरो आ रहा है, बाकी का तो जीरो नहीं आएगा। मेरे लाल तुम कोई भी क्लोज ट्रैवर्स ले लो, तुम कोई भी क्लोज ट्रैवर्स ले लो और उसके लैटिट्यूड और डिपार्चर निकाल कर देख लेना, ऑलवेज यू विल गेट द समेशन ऑफ लैटिट्यूड, एल्जेब्रिक समेशन ऑफ लैटिट्यूड विल बी इक्वल टू जीरो एंड द एल्जेब्रिक समेशन ऑफ द डिपार्चर फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स शुड बी इक्वल टू जीरो आ रहा है। ये बोलो हाँ, क्लियर है यहां तक की बात? जरा प्रीवियस डिस्कशन पे चलो, जहां से बातें शुरू करी थी, जहां से बातें शुरू करी थी वहीं पर आगे देखो। अगर ये ग्राउंड के ट्रैवर्स के सभी लाइन का लेटिट्यूड और डिपार्चर निकालोगे तो ये समेशन जीरो आएगा कि नहीं आएगा? अगर ये क्लोज ट्रैवर्स है, ये वाला ट्रैवर्स है, इसके सभी लैटिट्यूड का एल्जेब्रिक समेशन लेंगे, सभी डिपार्चर का एल्जेब्रिक समेशन लेंगे, तो जीरो आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। लेकिन जो ट्रैवर्स आपने पेपर में प्लॉट किया था, ये जो बना रखा है पेपर में मैप बना रखा है,
अगर इन लाइंस के लैटिट्यूड और डिपार्चर का समेशंस लोगे, मेरे लाल मानो या ना मानो, ये जीरो नहीं आएगा। और जब ये जीरो नहीं आ रहा है, इसका मतलब पता चल रहा है कि एरर है। इसका मतलब यहां पर क्लोजिंग एरर या फिर एरर ऑफ क्लोजर है। अब अगर आपको इसको जीरो करना है, अगर अब आप इस समेशन ऑफ लैटिट्यूड और समेशन ऑफ डिपार्चर को जीरो करना चाह रहे हैं, तो मैं नहीं लगता है ये मैप में जो ट्रैवर्स मिला है, इनके लैटिट्यूड को सही करना पड़ेगा, इनके डिपार्चर को सही करना पड़ेगा। व्हेन वी विल गेट द करेक्ट लैटिट्यूड एंड करेक्ट डिपार्चर, देन वी विल गेट द समेशन एल इज इक्वल टू जीरो एंड समेशन डी इज इक्वल टू जीरो। और समेशन एल इज इक्वल टू जीरो, समेशन डी इज इक्वल टू जीरो सिर्फ तभी आएगा जब ये ट्रैवर्स क्लोज हो जाएगा। और अगर ये ट्रैवर्स क्लोज हो गया, इसका मतलब अब यहां पर कोई भी एरर ऑफ क्लोजर या फिर क्लोजिंग एरर नहीं है। बोलो। हाँ, अब समझ में आ गया लैटिट्यूड एंड डिपार्चर क्यों निकाल रहे थे, अब समझ में आ गया लैटिट्यूड एंड डिपार्चर क्यों पढ़ रहे हैं, अब समझ में आ गया है कि लैटिट्यूड एंड डिपार्चर कैसे निकालेंगे। व्हाट इज द यूज ऑफ द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। वी आर टॉकिंग अबाउट द क्लोज ट्रैवर्स। सारे डाउट क्लियर हो गए जो तुम्हारे बेसिक बेसिक डाउट थे, ऑल द डाउट्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू। सर लेकिन लैटिट्यूड एंड डिपार्चर तो सर हमने ले लिए हैं फिक्स्ड ग्राउंड, फिक्स्ड फ्रॉम ग्राउंड, फिर कैसे सही करेंगे सर। बेटा तुमने लैटिट्यूड एंड डिपार्चर लिए ही नहीं थे, कहां चले गए तुम। कंपास सर्वे की हेल्प से आपने लैटिट्यूड एंड डिपार्चर थोड़ा किया था, याद करो डिस्कशन कहां से स्टार्ट किया था। जब आप ट्रैवर्सिंग करने गए थे तो ट्रैवर्सिंग के टाइम पे तो आपने केवल एंगुलर मेजरमेंट किया था और लीनियर मेजरमेंट किया था। लैटिट्यूड एंड डिपार्चर तो लिए ही नहीं था हमने, हम तो भोले भाले बच्चे हैं। हम जब फील्ड पे गए थे तो फील्ड वर्क के नाम पे हमने बियरिंग ली थी हर लाइन की, और वो बियरिंग थी थीटा, वो थी फोर बियरिंग, और हमने लेंथ ली थी और वो था एल, इतना ही लेके आ गए थे हम। ये लैटिट्यूड और डिपार्चर तो घर में बैठ के कैलकुलेट किए हैं, एल कॉस थीटा एल साइन थीटा। मेरे लाल अगर ये थीटा और एल में कोई वैल्यू गलत है तो ये सही कैसे आ जाएगा, बस ये बता दो। और अगर ये थीटा और एल गलत नहीं होते तो फिर एरर ऑफ क्लोजर ही नहीं होती। क्लोज ट्रैवर्स का डेटा था, प्लॉट करते आराम से क्लोज ट्रैवर्स मिल जाता, फिर ये सब पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी। तो तुमने जो भी कैलकुलेटेड, ये तुम्हारे कैलकुलेटेड हैं, ऑल दीज लैटिट्यूड एंड डिपार्चर आर कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन द एल एंड थीटा। आपने एल को और थीटा को मेजर करने में कोई भी गलती करी थी जिसकी वजह से ये लैटिट्यूड और डिपार्चर गलत हो गए, और तभी तो जब इनको ऐड कर रहे हो तो जीरो नहीं आ रहा है, और वो क्या इंडिकेट कर रहा है कि यस देयर इज ए एरर ऑफ क्लोजर या फिर क्लोजिंग एरर। The concept of the latitude and departure is clear to all of you, yes or no? कल करेंगे इसके सवाल। तो now you are in the position, अभी जितना भी discussion आज की class में हम लोगों ने किया related to the traverse survey, उस discussion के basis पे you can start attempting the previous year question of traverse survey. ट्रैवर्स सर्वे के क्वेश्चंस लगाना आप स्टार्ट कर सकते हैं।
और यहाँ से आप क्वेश्चन लगा पाएंगे, कुछ क्वेश्चन हम लोग क्लास में भी डिस्कस करेंगे. देन वी विल डिस्कस अबाउट द एरर ऑफ क्लोजर, हाउ वी कैन फाइंड आउट द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस एरर, हाउ वी कैन फाइंड आउट द डायरेक्शन ऑफ दिस एरर, एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट द हाउ वी कैन एलिमिनेट दिस एरर फ्रॉम द ट्रैवर्स सर्वे. तो फॉर दैट वी विल डिस्कस अबाउट द वेरियस मेथड. देयर आर सम मेथड्स जिनकी हेल्प से आप इस एरर को एलिमिनेट कर सकते हैं. इन दैट वी विल डिस्कस अबाउट द बॉडिज मेथड. इन दैट वी विल डिस्कस अबाउट द ट्रांजिट मेथड फॉर द एलिमिनेशन ऑफ द क्लोजिंग एरर इन द नेक्स्ट क्लासेस. सो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर द टूडेज क्लास. ये आज की क्लास का टेक्निकल डिस्कशन था. आई होप द डिस्कशन इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. तो कीप रिवाइजिंग योर कंसेप्ट और क्वेश्चन लगाना स्टार्ट करिए. यू ऑल कैन ज्वाइन दिस टेलीग्राम ग्रुप. दिस इज माई टेलीग्राम ग्रुप. तो यू कैन सिंपली सर्च KKS10 ऑन द टेलीग्राम और यू कैन विजिट दिस लिंक टू ज्वाइन द ग्रुप. इन दिस ग्रुप यू विल गेट रेगुलर अपडेट अबाउट ऑल माई अपकमिंग स्पेशल फ्री क्लासेस एंड द PDFs ऑफ द यूट्यूब क्लास. और आप सभी इस फीचर्स को यूज कर सकते हैं. दैट इज द अनअकेडमी आस्क अ डाउट फीचर. तो वेयर यू कैन आस्क योर अनलिमिटेड डाउट एट एनी टाइम इन योर कंफर्टेबल लैंग्वेज. यू विल गेट द क्लियरिटी सॉल्यूशन फॉर योर डाउट्स. एंड दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. यू कैन अवेल दिस ऑफर. तो देयर इज एडिशनल 10% ऑफ. यू कैन सी फॉर 12, 18 और 24 मंथ सब्सक्रिप्शन. दीज आर द स्पेशल प्राइजिंग जो कि आपके नॉर्मल प्राइजिंग से कम है. और हेयर यू कैन यूज द कोड दैट इज KKS10. जस्ट बाई अप्लाइंग दिस कोड यू विल गेट एडिशनल 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट. तो ये ऑफर आप अवेल कर सकते हैं 17 सितंबर को इफ यू आर प्लानिंग योर प्रिपरेशन फॉर गेट एंड ESE विद अनअकेडमी. एंड डू अप्लाई दिस कोड दैट इज KKS10 टू अवेल दिस ऑफर. तो यू कैन टेक द एडवांटेज ऑफ दिस ऑफर. तो फॉर दैट यू कैन गो फॉर द प्लस और यू कैन गो फॉर द आइकोनिक. इन द केस ऑफ प्लस यू कैन गो फॉर द 12, 18 और 24 मंथ सब्सक्रिप्शन. तो ये जो प्राइजिंग थे वो रिड्यूस कर दिए गए. एज यू कैन सी प्राइजिंग इज रिड्यूस्ड एंड यू कैन अवेल 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट. और हेयर यू कैन यूज दिस कोड दैट इज KKS10 टू अवेल द डिस्काउंट एंड टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन अंडर माई गाइडेंस. सेम प्रोसेस यू कैन फॉलो इन द केस ऑफ आइकोनिक. तो इन द केस ऑफ आइकोनिक यू कैन गो फॉर द 12, 18 और 24 मंथ सब्सक्रिप्शन. दीज आर द प्राइजिंग फॉर योर आइकोनिक सब्सक्रिप्शन. Here you can also use this code that is KKS10 to avail 10% off on your subscription cost. After that there will be the price hike. So you can complete your subscription process before the price hike. Avail this offer using this code that is KKS10. Currently you can avail this offer to 6+3. So in the cost of 6-month subscription you will get additional 3 months in which you can cover your GATE, ESE pre and ESE mains. And to avail this offer, this code you can use, that is KKS. So this was all about for the today's class. Is class ka discussion tha. Now we will meet at 9:30 PM on Unacademy app, jahan par hum log baat kar rahe hain, revision kar rahe hain traffic engineering ka. So to revise the concept of the traffic engineering, do join the class at 9:30 PM on the Unacademy app. The link is provided to you in the chat box. चैट बॉक्स पे लिंक पे क्लिक करके इफ द कोड इज रिक्वायर्ड यू कैन यूज दिस कोड दैट इज KKS10 टू अटेंड द फ्री क्लास वेयर वी आर गोइंग टू रिवाइज द कंसेप्ट ऑफ द ट्रैफिक इंजीनियरिंग. सो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर द टूडेज क्लास. एंड इफ यू आर गेटिंग बेनिफिटेड फ्रॉम दिस सेशंस डू लाइक एंड शेयर द सेशंस, सब्सक्राइब द चैनल एंड हिट द बेल आइकॉन. थैंक यू एवरीवन. कीप लर्निंग.